ऐसा कौन सा जानवर है जिसका आधार कार्ड बन सकता है? और ऐसा कौन सा पौधा है जिसे काटने पर बच्चे के रोने की आवाज आती है? और जानवरों की आंखें रात को क्यों चमकती हैं? यह सब जानेंगे हम इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक देखना। नंबर 1, कोआला नाम का एक जानवर है जिसका आधार कार्ड बनाया जा सकता है। इस जानवर के फिंगरप्रिंट एकदम इंसान के जैसे ही होते हैं। नंबर 2, बिच्छू के 3.7 लीटर जहर की कीमत 266 करोड़ होती है। बिच्छू का जहर पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे महंगा लिक्विड है। नंबर 3, सूर्य इतना गर्म है कि यदि आप 1 ग्राम सूर्य का एक टुकड़ा पृथ्वी पर कहीं रख दें तो उस टुकड़े का 145 किलोमीटर के भीतर रहने पर आपकी मृत्यु हो जाएगी। नंबर 4, जानवरों की आंखों के रेटिना के पीछे टेपिटम लुसिडम नाम के पदार्थ की एक परत होती है जो प्रकाश को परावर्तित करने का काम करती है। इस परत की वजह से जानवर कम रोशनी में भी अच्छी तरह देख पाते हैं। नंबर 5, शार्क। इस दुनिया में एकमात्र ऐसा जीव है जिसकी तबीयत कभी खराब नहीं होती, क्योंकि उनका शरीर हर बीमारी से लड़ सकता है। अध्ययन के अनुसार शार्क को कैंसर भी नहीं हो सकता। नंबर 6, दुनिया का सबसे महंगा कीड़ा स्टैग बीटल है। इस कीड़े की कीमत लगभग 63 लाख रुपए है। नंबर 7, मैड्रक एकमात्र ऐसा पौधा है जिसकी शक्ल इंसान से मिलती है और इसे काटने पर अंदर से बच्चे के रोने की आवाज आती है। यह पौधा अफ्रीका में पाया जाता है।